अभी हमारे पास जो फ़ोन है वो वीवो वाई आ रहा है। इसमें नेटवर्क प्रॉब्लम है, नो सर्विस लिख के आ रहा है कोई भी सिम डालने पे। तो पहले हम सेटिंग से इसमें चेक कर लेते हैं कि इसमें सर्चिंग करने पर नेटवर्क आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। जब सर्च करने पे सर्चिंग आ रहा है लेकिन नो कोई भी नेटवर्क नहीं आ रहा है।